हाय एवरीवन। देखिए ये कनेक्टर है, केबल को कनेक्ट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसको पियर्सिंग कनेक्टर बोलते हैं। देखिए ये सब अलग अलग साइज़ का पियर्सिंग कनेक्टर है। देखिए इसमें नट बोल्ट भी होता है। सब अलग अलग साइज़ का है। यहाँ से लूज़ और टाइट किया जाता है ये नट बोल्ट के थ्रू। Subscribe for more content.